Bandish, a fixed, premeditated composition, is a defined territory within which to wander, a limiting of possibilities within a definite range. For the artist, it may be a springboard from which to leap into his own imagination, or an inward, focused lens, perhaps with which to explore his own psyche. One, two, three. गिनती आ गई, दस का एक गिनती मिल गया इसको, तो हर एक जो है एक एक मात्रा है, एक से दो का अंदर जो स्पेस है एक मात्रा का स्पेस हो गया। Patterns of longer and shorter duration are grouped together and are known as gunas. थोड़ा सा डेकोरेशन कर सकते हैं, अगर हमने ज्यादा डेकोरेशन की, मतलब ज्यादा उसमें कॉम्प्लेक्स हमने लिया तो वो सोलो बनते जाता है। To make me a violin player. And my own personal dream was to become like him, you know? And his dream was to make me a violinist, because I was the last of the family. He had no time for all the other children. And I remember that he was always taking me and looking my hand. A little bit, you need a little some days more, no? Your finger a little bit bigger. I'll buy you a small violin. And then we'll teach you. It was my dream. It was really my heart dream. This. And my mother was watching about this. And she took this point. No, she will not be like you.
And I know that I lost the possibility to be an artist. I hate my mother for this. I hate my mother for many years, you know, for this. And what's happening? When you have in the blood, you know, cannot stop. He has also a long story, his friend. You know, they cross Karnataka, they stay here for some war, this kind of wars, you know, at that time. And for the courage that they show in the war, the king give them a lot of land. Land. Aranya. पिताजी तो बहुत गुस्से वाले थे और उनका रूल जो था जैसे कि आर्मी का रूल. तो अचानक एक बार मेरे माँ हम सबको लेके यहाँ से बहुत दूर चले गई थी कुछ 6 महीने के लिए. तो उस वक्त शायद मेरे पिताजी का साथ उनका झगड़ा भी हो गया था तो उन्होंने गुस्सा करके चले गए लेकिन हमें साथ में लेके. तो वहाँ मेरा तबला सीखना मैंने शुरू किया. वहाँ वहीं से मेरा असली संगीत का ये जो रूप यानी मतलब मेरा लगन उसके साथ पूरा हो गया. वहाँ से पीछे कभी नहीं देखा मैंने. We had bhajan every day, and it was just normal for him to sit in bhajan when he was 2-3 years. He grew in bhajan, you know. And to even in time he used to read Purana, read the spiritual books every day and make bhajan. After primary school, I start to live in, to put him in Guru Ashram, Avadhuta Ashram. Sitting like here, there's a Guru Asan and Arena near him, and all people sit down and was reading. And so in this way, he learned a lot of pages by memory, was in the book. And stay 2 months every year, two months in summer and another month in Diwali, 3 months every year there, working also. And serving people, you know, kitchen work, bhajan, everything, this kind of thing. And he started to ask us to give him, his child, for give this property to him and make his next Swamiji, because he has no one to give all this, make run after his death. And he refused. I don't know, maybe because his destiny is to learn music. First, I didn't decide to make him study music because I didn't know about the future, you know. But I always live by my feeling. I used to live by feeling, you know. And my feeling was that he has future in this, and he has much satisfaction. Where he was studying in the blind school, and Amit Khan came there
like examinator, and he saw the talent of me, and he asked him, come please, to study with me. And then he went to the army. एक माध्यम है ना, राग बजाने का एक माध्यम है और एक इंस्ट्रूमेंट है, तो उस इंस्ट्रूमेंट पे हम राग बजाते हैं, म्यूजिक प्रोड्यूस करते हैं, तो वो उसको हम सिर्फ माध्यम रखना चाहिए। तो मैं इसको ये बताते रहता हूँ कि उस पे हमको राग बजाना होता है। ज़्यादा टेक्निकल बन गए, टेक्निक्स के पीछे पड़ गए, तो वो ज़्यादा तंत्रकार के नज़दीक हो जाता है। और राग का जो सौंदर्य होता है, जो उसकी भावना होती है, उसका डेप्थ होता है, वो फिर सिर्फ सितार सुनाई देने लगता है, सितार पे राग नहीं सुनाई देता। सितार में तो शब्द नहीं होते। बंदिश होती है ये मिजराब के स्ट्रोक, जैसे दिड़दा दिड़दा दा दा डा दिड़दा दिड़दा डा दा दा डा, उसके बाद आपको फ्रीडम है, वहाँ ख्याल आ जाता है, यानी अपने ख्याल से बजाओ। लेकर फिर हम बंदिश में आते हैं, बंदिश में आते तो बंदिश रहती, फिर बंदिश से निकल गए तो फ्रीडम है। हमीद सर का एक थिंकिंग ऐसा है कि जब किसी को तैरने आता है तो उसको पकड़ के नहीं रखना चाहिए, लेकिन कभी कभी ऐसा हो जाता है ना, ये स्वतंत्रता जो हमें मिली उनसे बजाने के हिसाब में, कभी कभी ऐसा लगा मुझे कि ये स्वतंत्रता मतलब स्वतंत्रता है, मतलब खुद अतंत्र है, इसके लिए कुछ एम नहीं है, मैं बजा रहा हूँ लेकिन इसका कुछ एम नहीं है। और मुझे कभी कभी लगता था कि कोई बंदिश चाहिए, एक पलटों का बंदिश, एक टोटली एक बाज का बंदिश चाहिए, मतलब ये बाज ऐसा है, मुझे ऐसा चाहिए था। ये जो तंत्रकारों का शैली है, ये टिपिकल शैली है, और उसका नॉलेज मिलना बहुत मुश्किल है, बहुत कम लोगों में ये नॉलेज है। तो मैंने ये सोच के कि हमीद साहब के गाइडेंस में रह के ही बस थोड़ा बहुत जानकारी लेने के लिए किसी के पास जाके आऊँ, लेकिन मैं ये उनको बता नहीं सकता था। लेकिन हमीद साहब को मालूम हो गया, उन्होंने सीधा बोल दिया कि तुम हेजिटेशन मत करो और बोल लो क्या चाहिए तुम्हें। मैं पुणे जा रहा हूँ और वहाँ जाके मैंने सुधीर साहब से मिल रहा हूँ, मैंने इतना बोल दिया। सुधीर साहब से तो मैंने गया उनके घर ढूंढने में बहुत मुश्किल हो गया मुझे, और मुझे उनको देखने से ही ऐसा लगा कि इनके पास बहुत कुछ है। वाद्य में शब्द नहीं है, हम तो बोल अंग से बजाते हैं, दा या रा, उससे भी बनता है दीर, उससे भी बनता है दार, ये जो सब बोल अंग से हम किसी भी वाद्य को कह सकते हैं, जैसे सरोद की रचना हो, सितार की रचना हो, संतूर की रचना हो, चाहे किसी भी इंस्ट्रूमेंट की हो, उसमें दा दीर रा रा दीर दा ये सब बोल आते हैं। इसलिए उस वाद्य को अगर अच्छी ढंग से बजाना है तो उस वाद्य को सूट करने वाले ऐसे कुछ कॉम्पोजिशन बनाए जाए कि जो ये वाद्य पर ही सूट हो सकते हैं। इसलिए इस वाद्य को, सितार को, सरोद को डेवलप करने के लिए उन्होंने खुद ऐसे बंदिशों का निर्माण किया जो इस वाद्य के लिए सूट है, और इसी के ऊपर ये घराना खड़ा है, और इसलिए ये घराने की एक अलग हम शैली मानते हैं, जिसको हम कहते हैं सेनिया अलाउद्दीन मेहर घराना। बहुत सोचता था कि ये कैसे बजाते और क्या बजाते, और बाद में एक दिन मैंने उनके सामने बैठा तो अचानक मुझे ऐसा लग गया कि ये बाजू का सब मेल्ट हो गया और कुछ नहीं दिख रहा है मुझे, सामने वो दिख रहे और मैं खुद दिख रहा हूँ, मतलब ऐसा लग रहा है कि मेरी आत्मा जो बाहर जाके दोनों को देख रहे। बैठे बैठते ही ऐसा मुझे लग गया, और जो उन्होंने बजा रहे थे उनका वो भाव बिल्कुल मेरे हाथ में एक जैसा निकल गया। उनका हाथ में कैसा भाव था वैसे ही भाव मेरे हाथ में भी, मतलब जो उनका भावना थी और मेरे भावना से बिल्कुल
जुड़ गया तो एक ही बार में उनका सब कुछ मेरे समझ में आने लगा। गुरु मेक्स द शिष्य ए रेप्लिका ऑफ हिमसेल्फ। इफ यू रीड ट्रेडिशनल लिटरेचर यू विल फाइंड दैट द गुरु इज लाइक द अल्केमिस्ट। यू विल यूज दैट स्टोन दैट ट्रांसफॉर्म्स इनटू गोल्ड टू टच द डिसिपल एंड ट्रांसफॉर्म द डिसिपल इनटू अ गुरु। Many kinds of initiations take place through death, apparent death, ritual death. Like you die as a person and you become somebody else. The moment you take diksha, it's like when you burn everything in the field. If you want to finish with one cultivation and start again, you have to burn everything. Huh? And in that way, you burn your past life. Because of the immense possibility, the situation allows a musician an unbounded freedom that is almost frightening. Thank you.
आजकल है ना ऐसा कुछ नहीं है, उनको सीखना चाहिए, उनको जो भी पसंद है सीखना चाहिए। अभी ये एक ही घराने से लग कर रहने से अभी अलग कुछ टेक्निक्स होते हैं सितार बजाने के, अलग अलग घराने में अलग टेक्निक्स का यूज होता है, तो वो सीखना चाहता है तो वो सीख सकता है। मैं ऐसे पुराने ज़माने का उस्ताद नहीं हूँ, नहीं मेरे पास ही सीखो। 5 साल से भी ज़्यादा उन्होंने सिखाए मुझे, बहुत एक बेटे की तरह मुझे उन्होंने सीखा है तब से। लेकिन अब का हाल में तो छोड़ना ही पड़ेगा, फिर बाद में यहाँ आ जाऊँ और शायद मुझे भी पता नहीं, लेकिन अब का हाल में तो छोड़ना ये ज़रूरी है, नहीं तो और थोड़ा विद्या नहीं मिलेगी मुझे। ನಿಲ್ತಾನ ಹಸಾಕಿ ನಮ್ಗೆ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಮಾಡು. ಐ ಸೇ ಟು ರೂಮ್ ಒನ್ ಫುಲ್ ಆಫ್ ಬ್ರೈಟ್ನೆಸ್ ಇನ್ ಸ್ಪಿರಿಚುವಲ್ ಪಾರ್ಟ್, ಒನ್ ಫುಲ್ ಆಫ್ ಬ್ರೈಟ್ನೆಸ್ ಇನ್ ಮೌಂಟನ್ ಲೈಫ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಐ ಸೀ ದಟ್ ದ ಟು ಕ್ಯಾನ್ ಆಲ್ಸೋ ಜಾಯಿನ್ ಟುಗೆದರ್. ದಟ್ ಇಸ್ natural thing because it's the evolution of the spirit that search and sometimes go in other place but come back to the place where the search is better from them for it, you know. Everything is potential. Our karma also is potential. We can do, we can be. It's not really deciding this way. It's like the root of the river and the water rush down. But if you want, like a dam, the root can change. Yeah. The same time is the law of karma. So he has these two possibilities. He can follow the two or make together. He's in point of crisis point now. I know this.
Bandish, a fixed, premeditated composition, is a defined territory within which to wander, a limiting of possibilities within a definite range. For the artist, it may be a springboard from which to leap into his own imagination, or an inward, focused lens, perhaps with which to explore his own psyche. Ciao.